आपकी गाड़ी ऐसी जगह पे खड़ी रहती है ना जहाँ पे ये चूहे वगैरह घुस सकते हैं गाड़ी में, ठीक है, कुछ भी घुस सकता है, ठीक है भाई। मैंने ये रोडेंट मंगाया था भाई, 200-300 रुपए का आ जाता है। अगर आपकी गाड़ी में भाई ये जो तार वगैरह है ना, ये चूहे ने काट दिया ना भाई, कंपनी वाले सीधा आपकी वारंटी आउट कर देते हैं भाई, कुछ नहीं सुनते, ठीक है। ये भाई मंगा लो रोडेंट स्प्रे, 200-300 रुपए का आएगा। और गाड़ी में आप जहाँ भी मार सकते हो ना, पूरे बोनेट के अंदर, इंजन में, यहाँ भाई ऐसे मार दो गाड़ी में भाई, चूहा क्या कुछ नहीं घुसेगा आपकी गाड़ी में। गाड़ी हमेशा सेफ रहेगी, क्योंकि भाई गाड़ी ऐसी जगह पे खड़ी करोगे तो चूहा घुसेगा। इसको भाई हर जगह मार दो गाड़ी में, चूहा घुसने का कोई नामो निशान नहीं रहेगा गाड़ी में।